बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं फ्रेंड्स? उम्मीद और यकीन है कि आप खैर खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपको सेहत ज़िंदगी और बहुत सारी खुशियाँ दे और आपका दस्तरखान हमेशा भरा रहे। जी फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए जो रेसिपी लेकर आई हूँ वो चीज़ी ऑमलेट विद पोटैटो है। बहुत यमी है, ये मेरे नन्हे दोस्तों को बहुत पसंद आएगा। जी फ्रेंड्स, उसके लिए आधी कटोरी मैंने बॉयल आलू ले लिए हैं, इसे मैंने कद्दूकश कर लिया है। आधी कटोरी चदर चीज़ है, इसे भी मैंने कद्दूकश कर लिया है। 3 अंडे और ये है 1 चम्मच भर के सब्ज़ प्याज का सब्ज़ वाला हिस्सा, आधी चम्मच धनिया, 1 मैंने सब्ज़ मिर्च ले ली है और स्पाइस में जाएंगे 1/2 टीस्पून काली मिर्च, 1/2 टीस्पून ओरिगेनो, 1/2 टीस्पून नमक, 1 चम्मच इसके क्यूब्स कर लिए हैं टमाटर के और 4 से 5 दाने हैं ऑलिव ग्रीन वाले और ब्लैक ऑलिव 5 दाने। आप चाहें तो आप इन ऑलिव को और सब्ज़ मिर्च को और ओरिगेनो अगर आपके घर में नहीं है तो आप इन्हें स्किप भी कर दें। जी फ्रेंड्स, मैंने इसमें ऑलिव के अलावा हर चीज़ मिक्स कर दिया, स्पाइस सारे डाल दिए हैं, चीज़ डाल दी है, उसके बाद आलू डाल दिए हैं। अब 2 चम्मच कुकिंग ऑयल डाल के मैंने इस पर रख दिया। अब अच्छे से ये फेंट के अब मैं डालूँगी इसके अंदर। इसे अच्छे से फैला के अच्छे से ये हो जाएंगे। फिर अभी मैं इसके ऊपर डालूँगी ऑलिव फैला के। जी फ्रेंड्स, इसे मैं अब ढक के रख दूँगी तकरीबन 3 से 4 मिनट के लिए। जी फ्रेंड्स, अभी हम देखते हैं। वाओ, ये तो बहुत अच्छे वाला कलर आया है। अगर इस तरह का कलर आ जाए तो ठीक है। आपको मैं यहाँ पे टिप्स दूँ, अगर इस तरह का कलर ना आए तो फिर आपने ऐसा करना है कि प्लेट की मदद से ना उसकी हेल्प लेकर तो आप इसे उल्टा कर दें। ठीक हो गया? अभी देखते हैं। जी फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको रेसिपी? इसे ज़रूर ट्राई करें और ये बहुत ही मज़े की है। आप ट्राई करके मुझे फीडबैक लाजमी दें मेरे कमेंट्स में और शाम की चाय के साथ बच्चों के लंच में। और मिलते हैं फिर किसी नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।